तो भाई आज मैं बताने वाला हूँ आपको दो ऐसे ट्रैक्टर जिसमें 26-26 नंबर टायर डले हैं और वो ट्रक को भी टक्कर दे सकते हैं। और दोनों ट्रैक्टर मॉडिफाई करे हैं नीशू देसवाल भाई ने। अगर भाई आपको पता हो कि नीशू देसवाल के कौन से दो ट्रैक्टरों की बात कर रहा हूँ, अगर आपको पता है तो भाई कमेंट में उनके नाम लिख दो। तो भाई नंबर 1 पे आता है स्वराज ट्रैक्टर, स्वराज 855, जिसमें की 26-26 नंबर टायर डले हैं और ये ट्रक को दो ट्रक को भी टक्कर दे सकता है। तो नंबर 2 को जानने से पहले भाई वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और ट्रैक्टर लवर हो तो अपना ट्रैक्टर का नाम जरूर कमेंट में लिख के जाना। तो नंबर 2 पे आता है जॉन डीरे 5050D, जिसमें की नीशू देसवाल ने इसमें मॉडिफाई करा है और इसमें 26-26 नंबर टायर लग रहे हैं और ये दो ट्रक को भी खींच